नमस्कार दर्श नियूज में आप सभी दर्शकों का स्वागत है मैं प्रिदी दयाल आपके साथ केंद्री खादे प्रसंसकरन उद्धियोग मंत्री बनने के बाद रविवार को पहली बार लोजपाराम विलास के राष्ट्रिय अध्यक्ष चिराक पासवान हाजिपूर पहुँचे जहां उनके आगमन से पार्ठी के तमाम निताओं और कारेकरताओं में गजब का उत्सा देखा गया इस दोरान चिराक पासवान ने कहा कि सभी की कड़ी महनत से पार्ठी ने शांदार किर्तिमान अस्थापित किया है आगामी दिनों में हाजिपूर देश का सबसे विक्सित लोगसभार शेत्र होगा यहां शिक्षा, रोजगार, स्वास्त एवं किसानों के हित के काम शुरू किये गए है हाजिपूर केंद्रिय विद्याले में जड़ ही पहली कक्षा से नामांकन शुरू होगा रेलवी की जमीन शिक्षा विभाग को उपलब्ध कराकर केंद्रिय विद्याले भवन का भव्वे निर्मान कराया जाएगा बस स्टैंड एवं ओडिटोरियम के लिए जमीन चिनहित कर काम किया जा रहा है बताने की रविवार को स्थानिय संस्कृत महा विद्याले में आयोजित अभिनंदन समारो को संबोधित कर रहे थे चिराग पासवान इस मौके पर NDA कारेकरताओं ने चिराग पासवान का भव्वे स्वागत किया चिराग ने सबसे पहले तो सरकित हाउस के निकट पिता रामविलास पासवान की आदमकत प्रतिमा पर माल्यारपन किया था वहीं लोगों को संबोधित करते हुए चिराग पासवान ने कहा कि शहर में सीवरेज व्यवस्था पर काम शुरू किया गया है जिस उमीद से हाजीपूर की जनता ने सांसत बनाया है उस पर खरा उतरेंगे हाजीपूर और देश के गरीब परिवारों गरीबी रेखा से बाहर निकालने को दिन रात मेहनत करेंगे साथी उन्होंने कहा कि चुनाव में विपक्षी कह रहे थे कि NDA सत्ता में आने के बाद आरक्षन खत्म कर देगा यह सब जूट था विपक्ष ने आरक्षन समविधान वलोकतंत्र को लेकर जूटी अफवाब फैलाने का काम किया है बतादे की समारों में पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष राजुतिवारी पुर्वसांसद रामकिशोर सी उर्फ रामा सी हाजीपूर से भाजपा विधायक अवधेश सी लालगंज विधायक संजै सी लोजपा प्रदेश उपाध्यक्ष संजै सी जदियू के प्रदेश मह सचीव आस्मा पडवीन के साथ साथ अन्य एंडिये के कारेकरता भी मौजूद थे बता दे की चुराग पासवान इन दिनों फुल एक्शन मोड में है और इसके साथ ही बिहार के साथ साथ देश के विकास के लिए भी लगातार प्रयार सरत दिख रहे हैं तो फिलाल के लिए खबर में इतना ही अगर आपने भी तक हमारे यूटूब चाय को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल सब्सक्राइब कर दे इसके साथ ही अगर एक वीडियो फेस्बूक के माधिम से देख रहें तो पेज को लाइक करना ना भूले